नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला कुछ लोगों को क़यामत के दिन फरमाएगा कि जाओ आज मैं तुम्हें तुम्हारे हज की बरकत से जन्नत अता करता हूँ। वो लोग अर्ज़ करेंगे, अल्लाह हम तो गरीब लोग थे, हमने तो हज नहीं किया। तो रब करीम फरमाएगा, जब हाजी हज करने जाते थे दिल तड़पता था, शौक़ पैदा होता था। अर्ज़ करेंगे मालिक बड़ा ही करता था। फरमाया बस उस शौक़ की बरकत से हज का अजर भी दिया है और उस अजर के सबब मैंने जन्नत भी अता कर दी।